A very good morning to all of you students. As you noted, in the last class we started our chapter 12, area related to circles, and the exercise 12.1 also we completed. So now we are going to begin our next exercise 12.2. So before to begin the exercise 12.2, I want to introduce about some critical portion of the exercise 12.2. Two things here: sector, and the second thing is segment. As you noted, the sector in 9th class we learned the definition of sector. Sector means area between arc and radius. Area between arc and radius. Arc or radius के बीच का जो area है, तो area between arc and radius, ये आपका arc होगी और ये आपका जो radius होगी, इनके बीच का जो area है, this area is called sector. इसको हम कहते हैं sector. Okay? यहाँ पे जो angle होता है, this angle is called theta. ये जो angle है, इसको हम कहते हैं theta. Okay? तो नाम दिया गया theta. Next लेने की बात है. The area of 9th में हमने कितना पढ़ेगा? पढ़ा था कि the area of sector is area between arc and the radius. So the area of sector, the formula of area of sector, if you want to find the formula of area of sector, the answer is theta upon 360 into pi r square is the formula to find the sector of area. And this area of sector is called minor sector. ये जो area है इसको कहते हैं minor sector. और जो major कौन सा हुआ इसको हम कहेंगे minor sector. तो major हुआ इसका बचा हुआ remaining portion. ये जो area हुआ इसको हम कहते हैं major sector. क्या कहते हैं major sector. और वो कैसा होता है pi r square minor theta upon 360 into pi r square. Pi is 24/7 and r is the radius and theta is the angle given between the radius. दूसरी जगह आती है segment. अभी segment क्या होता है? Same thing here, same thing here. The circle is there. I told you the area between the chord and the arc. तो ये आपकी chord हो गई. This is the chord and ये आपकी arc हो गई. ये जो area है, this area is called segment. क्या कहते हैं इसको? Segment कहते हैं. तो ये minor segment कहते हैं. क्या कहते हैं इसको? Minor segment. ये हमारे पास लिखा हुआ minor segment. इसका जो formula होता है, वो theta upon 360 into pi r square. मतलब ये sector में से, ये जो sector है, इसमें से आपको ये triangle में adjust करना होता है. और triangle का area दो types होते हैं. एक तो होता है 1 upon 2 base into height का होता है, तो angle कितना हो? 90. तो अगर यहाँ पे angle 90 हो, then आपको use करना है 1 upon 2 into base into height. यहाँ मैंने mention कर दिया. The angle is 90, तो आपको use करना है 1 upon 2 into base into height. और slash लिखा है यहाँ पे. और अगर 90 के अलावा कोई भी angle है, तो आपको root 3/4 inside square. Okay? तो major segment क्या होता है? Major का मतलब नीचे बचा हुआ portion है, ये पूरा आपका हो जाएगा major segment. तो इसके लिए आपको क्या करना है? Pi r square minus इसको minus करना है. Theta upon 360 into pi r square minus 1/2 square. या तो ये या फिर root 3/4 side square. कब यूज होगा? जब आपके एंगल 90 का हो, तो 1/2 into base into height. The angle is other than 90 and root 3/4 side square. Here is one more formula is there. Length of arc की जो length है, ये आपका circle दे दिया. और आपको यहाँ से यहाँ तक length of arc की length क्या है? लेंथ ऑफ आर्क इससे आपको पूछ ली जाएगी ये वाली. इसको कहते हैं लेंथ ऑफ आर्क. तो फार्मूला होता है थीटा अपॉन 360 इनटू पाई आर. थीटा अपॉन 360 इनटू पाई आर. ओके, सो दिस थ्री फार्मूला इज देयर इन द एक्सरसाइज 12.2 एंड 12.3 बोथ. सो आई होप यू अंडरस्टूड. सो जस्ट टेक द स्क्रीनशॉट एंड राइट दिस फार्मूला इन योर नोटबुक. आफ्टरवर्ड्स वी विल स्टार्ट अवर एक्सरसाइज 12.2. इसके अंदर 14 क्वेश्चन है. सारे मैं आपको नहीं कवर करूंगा, मैं कुछ कवर करूंगा एंड देन मेनी इज योर होमवर्क. तो मैं छोड़ूंगा, बाकी सारे आपके होमवर्क हो जाएंगे. ओके, द फर्स्ट क्वेश्चन, फाइंड द एरिया ऑफ अ सेक्टर सर्कल विद द रेडियस 6 सेंटीमीटर. आपको रेडियस दी हुई है, कितनी है? 6 सेंटीमीटर एंड द एंगल इज 62 डिग्री है. फाइंड द एरिया ऑफ सेक्टर. केवल एरिया ऑफ सेक्टर क्या बताता है? माइनर फाइंड करना है. क्या होगा एरिया ऑफ सेक्टर? एरिया ऑफ सेक्टर फॉर्मूला होता है थीटा अपॉन 360 इनटू पाई आर स्क्वायर. थीटा की जगह 60 अपॉन 360 पाई की प्लेस में 22/7 आर की प्लेस में 6 6 में 6 सिंगल है, 6 6 कैंसिल हो जाएगा. तो आपका आंसर आएगा 132/7 सेंटीमीटर स्क्वायर. सो आपको आई थिंक ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा. इतना ही करना है. फाइंड द एरिया ऑफ अ क्वाड्रेंट सर्कल ऑफ द सर्कल फैल्स 22 नेगेटिव. अब आपको एक क्वाड्रेंट का एरिया, अभी क्वाड्रेंट क्या होता है? ये चार पार्ट होते हैं जो कहते हैं क्वाड्रेंट. इस क्वाड्रेंट का एरिया फाइंड करना है. तो ये आपका बन गया.
ये 22 सेंटीमीटर अगर मेरा फार्मूला होता है 2 पाई आर इक्वल्स 22 देन 2 इनटू 22 बाय 7 आर इक्वल्स 22 आर इक्वल्स आ जाएगा आपके 7 अपॉन 2 सेंटीमीटर। अब आपको इसका एरिया फाइंड करना है तो सेक्टर ये सेक्टर का एरिया क्या होता है थीटा अपॉन 360 इनटू पाई आर स्क्वायर पाई आर थीटा की वैल्यू कितना आ जाएगा 90 अपॉन 360 पाई 22 बाय 7 आर इक्वल्स 7 बाय 2 एंड 7 बाय 2 ठीक देन यू जो करना है 9 थीटा करके 7 एंड 7 कर 2 एंड 11 एंड आफ्टर द आंसर इज 11 * 7 बाय 8 मतलब 77 बाय 8 सेंटीमीटर। तो दिस क्वेश्चन यू हैव टू सॉल्व लाइक दिस ओनली जस्ट टेक द स्क्रीनशॉट एंड राइट इन योर नोटबुक। The length of the minute hand clock एक घड़ी के अंदर जो minute hand clock है minute बड़ा कर यहाँ तक पहुँचता है इसकी length आपको दी गई है 14 सेंटीमीटर मतलब radius है कितनी है 14 सेंटीमीटर। अभी ये कह रहा है कि find the area short by the minute hand clock in 5 minutes 5 मिनट में कितना area होगा 5 मिनट में आपको पता है यहाँ पे आता है 5 टाइम आपको दिया हुआ कितना 5 मिनट 5 मिनट में कितना area short होगा वो आपको find करना है। तो पहले आपको एंगल बताना है तो ये एंगल कैसा आएगा सबसे पहले आपको इसमें एंगल फाइंड करना पड़ेगा। तो एंगल फाइंड करने के लिए टोटल राउंड क्या होगा आपको पता है टोटल राउंड कितना होगा 360 और अपॉन कितना आएगा 60 एक मिनट होता है इनटू 5 मिनट के लिए जाए तो 0 एंड 0 का मतलब 6 6 आएगा तो एंगल भी 6 मल्टीप्लाई 5 देन 30 जब आपको एंगल मिल गया तो एरिया क्या होगा सेक्टर थीटा अपॉन 360 इनटू पाई आर स्क्वायर ओके तो थीटा के लिए कितना करें 30 अपॉन 360 इनटू 22 बाय 7 इनटू 14 इनटू 14 जीरो जीरो करते का 3 मतलब 3 3 टू जा 6 आफ्टर दैट 7 टू जा 2 मतलब 2 एंड 6 50 11 तो बचा क्या 11 इनटू 14 अपॉन 3 14 मतलब 14 यानी होगा बन रहेगा इलेवन फोर्टा फोर्टी फोर इलेवन फोर्टा फोर्टी फोर कैरी फोर इलेवन इलेवन फोर्टा फोर्टी फोर कैरी फोर रहेगा इलेवन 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 154 बाय 3 सेंटीमीटर सभी आपको एरिया मिल जाएगा। सो आई होप आपको ये भी समझ में आ गया होगा सो जस्ट टेक दिस स्क्रीनशॉट एंड राइट योर नोटबुक। ओके स्टूडेंट्स सो द नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन अ कॉर्ड ऑफ अ सर्कल ऑफ रेडियस 10 सेंटीमीटर एक सर्कल की रेडियस कितनी है 10 सेंटीमीटर है सबस्टेंड द राइट एंगल एट द सेंटर मतलब आपको रेडियस दे दी 10 सेंटीमीटर और उसके बाद आपको दे दिया कि एंगल कितना है 90 डिग्री है फाइंड द एरिया ऑफ द करस्पॉन्डिंग माइनर सेगमेंट का एरिया फाइंड करना है किसका माइनर सेगमेंट का तो 90 का एंगल है तो सेगमेंट का फॉर्मूला जो होता है वो आप अप्लाई कर देंगे तो इसमें आपका एंगल दिया होगा कितना 90 ओके रेडियस तो जो माइनर सेगमेंट है माइनर सेगमेंट वो होता है आपका थीटा अपॉन 360 इनटू पाई आर स्क्वायर माइनस फॉर्मूला है अगर 1 बाय 2 बेसिक में आएगी अगर 2 स्क्वायर फॉर साइड स्क्वायर एंगल इज 90 सो 1 बाय 2 इनटू बेस इनटू हाइट तो थीटा के लिए आ जाएगा 90 अपॉन 360 देन 22 बाय 7 आर इक्वल्स माइनस अब यहाँ पे समस्या है कि बेस और हाइट द रेडियस इज इक्वल टू बेस इज इक्वल टू हाइट तो रेडियस है कोई बेस और हाइट होगा 10 मल्टीप्लाई 10 फिर आप इसको सॉल्व कर देंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा यू हैव टू सॉल्व दिस ठीक है। फिर द रिमेनिंग क्या है मेजर सेक्टर मेजर सॉरी यहाँ पे एक और दिक्कत होगी पाई के लिए भी आपको यूज करना है 3.145 के अंदर आपको यूज करना तो आपको आंसर मिल जाएगा ठीक है। फिर आपके पूछ रहा है मेजर सेक्टर क्या होता है मेजर सेक्टर होता है पाई आर स्क्वायर माइनस थीटा अपॉन 360 इनटू पाई आर तो आप इसमें वैल्यू पुट कर देना सॉल्व कर देना तो आपका आंसर मिल जाएगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा सो जस्ट टेक अ स्क्रीनशॉट। अब
the fifth one, in a circle 21 cm radius and arc of 60 degree angle at the center. Ab is 60 ka angle bana diya aur 60 degree length of arc. So length of arc ka formula hota hai theta upon 360 into 2 pi r. Ab value r kitna hai, 60 upon 360 pi divided by 22 by 7 r divided by 21. Iska answer hoga 2 beech mein aa gaya. Theek hai, ab aap solve kar denge aur iska answer aapko यहां पे आप देखिएगा कि डायरेक्ट वैसे किया जाएगा अपॉन 60 पाई की जगह 22 बाय 7 आर की जगह 21 रूट 3 बाय 4 और साइड जो साइड है यहां पे साइड इक्वल टू रहेगा रेडियस रेडियस कितनी है 21 तो आपके साइड है 21 का रूट 3 की वैल्यू गिवन नहीं है तो आपको रूट 3 को ऐसा कैसा पुट करना है और सॉल्व करना है तो आंसर सो आई होप यू अंडरस्टूड द फिफ्थ वन आल्सो इफ यू आर हैविंग डाउट्स देन यू कैन आस्क and solve the remaining things in the fifth one. पीछे बचा हुआ आपको सॉल्व करना है. Okay, students, for the next sixth question, a chord of a circle radius 15 cm, subtend an angle 60 degree at the center, find the area of the corresponding minor segment and the major segment. Minor segment और major segment का area find करना है. तो आपको pi की जगह 3.14 और root 3 की जगह 1.7. Minor segment, वही मामला थीटा upon 360 into pi r square minus 1 upon the base to height या root 3 by 4 side square बिल्कुल root 3 by 4 side ठीक है थीटा देखा कितना है 60 upon 360 pi के प्लेस पे 3.14 r के प्लेस पे 50 multiply 50 minus root 3 के प्लेस पे 1.73 by 4 and as you know that the radius is equal to side तो side है वही क्या है आपकी को आपको सॉल्व करना है आपका आंसर इसको मिल जाएगा फिर आपको मेन सेगमेंट इज पाई आर स्क्वायर माइनस दाले वाले में पाई से पूछी गई हम आएगा थीटा अपॉन 360 पाई आर स्क्वायर माइनस रूट 3 बाय 4 देन साइड इसका ये अपने पीछे फार्मूला आ जाएगा वापस ये पाई पाई के अंदर आएगा आपके 3.14 अंदर वही वापस 60 अपॉन 360 पाई की जगह 3.14 एम 15 इनटू 15 माइनस 1.73 अपॉन 4 तो इसका मतलब आपको इस पीछे वाले उनके में एक बार ही सॉल्व करना पड़ेगा यहाँ पर तो यहाँ पे आंसर आपका मिलेगा वो आप सीधा यहाँ पर सुन के सुन के यहाँ पे दोबारा इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है सप्लाई करना मेनू पर और आंसर आपका अपना आंसर Okay, so if you have any doubts, then ask on the Google Meet. But I think this chapter is too much easy. Only formula based question is there, so I think you can solve the question. So just take the screenshots. Okay, dear students, so the next question, 8th also like this. A chord of a circle of radius 12 cm, subtend an angle like 120 degree. Find the area of the corresponding segment. Segment ka area find karna hai. Segment ka formula kya hota hai? सेगमेंट इज इक्वल टू थीटा अपॉन 360 इनटू पाई आर स्क्वायर माइनस 1 अपॉन 2 बेस इनटू हाइट या रूट 3 बाय 4 साइड स्क्वायर एंगल इज 120 सो रूट 3 बाय 4 साइड सो एंगल इज 120 अपॉन 360 पाई के प्लस 3.14 आर के प्लस 12 में मल्टीप्लाई टू बाय देन माइनस 1.73 बाय 4 एंड देन सीरियल रेडियस इक्वल टू साइड फिर आप इसको दोबारा सॉल्व कर देंगे आपको इसके आगे ट्राई करने की कोशिश करनी है जितनी हो जाए बहुत है नहीं तो फिर मैं अगली क्लास में सॉल्व करूंगा ओके सो इफ यू हैव एनी डाउट रिगार्डिंग दी एक्सरसाइज यू कैन आस्क ऑन गूगल ओके थैंक यू The remaining all questions where I left
in the 6th one, 7th one, 5th one, 4th one, you have to solve at your